ये एक जगह है सूक काकिया, और यहाँ पे जुमे के दिन एक मंडी लगती है पंछियों की। ये मुर्गे और कबूतर, और ये वाइट कलर के कबूतर हैं, बहुत ही खूबसूरत। और मुर्गियाँ, अंडे, और तीतर, बटेर वगैरह। ये उल्लू का बच्चा बीच में। इधर बत्तख हैं अंदर, और ये खरगोश हैं। ये खरगोश हैं, देखो कितनी बड़ी खरगोशनी, बच्चे दे रखे इसने। और ये अजीबोगरीब किस्म के खरगोश हैं, चूहे जैसे कान हैं इनके, पता नहीं कौन सी नस्ल है। ये है बटेर, ये सब बटेर है। और एक तितर हो, इन्हें इंडिया बोलते हैं, दक्षिण तितर। और ये बत्तख हैं, और ये कबूतर, और ये सफ़ेद कलर के कबूतर हैं, कितने खूबसूरत। सब कबूतर ही कबूतर हैं इधर। ये खरगोश हैं, खरगोश के बच्चे। ये भी सब कबूतर हैं, और ये तितर है, तितर बटेरे। उधर काले कबूतर हैं। इधर भी बाहर कबूतर हैं सब। ये होती है बटेरे। और ये सब भी कबूतर ही कबूतर हैं। और ये सफ़ेद कलर के तीतर हैं, वाइट कलर के तीतर, ये सब कबूतर। मुर्गे, बत्तखें, एक तितर उड़ के भाग गया इनका। والله ما يقدر.
ये काकिया है, यहाँ पे फलों की सब्जियों की भी मंडी है और ये मंडी पूरे हफ्ते अंदर लगती है दुकानों में थोड़ी सी, लेकिन जुमे वाले दिन ये बड़ी मंडी है। इसमें बहुत बड़ी तादाद में जो है पंछियाँ हैं, ये मुर्गियाँ, देसी मुर्गी। और ये मेरा कफिल बैठा गाड़ी में, सब याद है कुल। ما حصلت ذيب؟ نعم هنا ذيب، عرارس، زعير، اسد ما فيه؟ اسد ما في، ذيب؟ لا ما في، هذا كله هذا زعير، دجاج، حمام. جوا ما دخل جوا مقفل. مقفلين؟ ايوه بس جوا يوم الجمعة مفتوح برا. هنا بس؟ ايوه هنا بس يوم الجمعة جوا مقفل. ايوه اشوف صبح فيديو.